मम्मी हमें 100 रुपए दो ना जल्दी से। नहीं, तुम दोनों यहाँ से जाओ, मेरे पास पैसा वैसा नहीं है, जाओ। अरे बहन यहाँ से चल, मेरे पास एक आइडिया है, जल्दी से चल यहाँ से। मैं जल्दी से इस बस को काट लेता हूँ। और दोस्तों आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। मैं इस बस को जल्दी से ठीक से काट लेता हूँ। ये देखो दोस्तों ये तो हो गया। मैं इसको टेप से मतलब ठीक से जोड़ देता हूँ। ये देखो दोस्तों ये तो हो गया। मैं इसके ऊपर इस जाल को बिछा देता हूँ। ये देखो दोस्तों ये तो हो गया। आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब लोग मिलकर सब्सक्राइब कर दो। अब मैं इससे मछली पकड़। भैया जल्दी से इसको खींचो, मछली फंस गया। हाँ छोटे तूने सही कहा, मैं जल्दी से इसको खींच लेता हूँ। ये देखो दोस्तों मछली तो पड़ गया। अब मैं इस मछली को जल्दी से बाहर लेकर घर पे चलता हूँ। और आप लोग पार्ट 2 देखने के लिए सब लोग मिलकर जल्दी से कमेंट पे बताओ।